22वीं इंडिया रशिया समिट में मोदी पुतिन की मीटिंग के बाद दोनों देशों ने समझौता किया है कि HAL के नासिक प्रोडक्शन ब्रांच में नए सुखोई 30 फाइटर जेट्स बनेंगे और एक्सपोर्ट किए जाएंगे। नासिक में पहले MiG-21 को बनाया जाता था, अब यहाँ Su-30 बनते हैं, जिसकी कैपेसिटी एक साल में 20 फ्लैंकर्स तैयार करने की है। HAL ने फ्लैंकर्स को बनाने का लाइसेंस 1997 में रूस से लिया था। Su-30 एक एयर सुपीरियोरिटी फाइटर एयरक्राफ्ट है, जिसे भारत के साथ साथ एशिया, अफ्रीका, साउथ अमेरिका और मिडिल ईस्ट की कई कंट्रीज यूज करती है। भारत के पास सुखोई 30 की दुनिया की सबसे बड़ी फ्लीट है और अल्जीरिया इसका लेटेस्ट कंज्यूमर है।